नमस्कार दोस्तों, एमिस्ट्री एंड स्ट्रीम आपका स्वागत है। दोस्तों, हर देश में यातायात के लिए रेलवे सबसे सुगम और जरूरी साधन है, जहां लाखों कर्मचारी काम करते हैं। लेकिन दुनिया में एक ऐसा भी देश है जहां रेलवे की जिम्मेदारी बच्चों पर है। दरअसल दोस्तों, यूरोप के देश हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट के ऊपर हरी पहाड़ियों के जंगलों में एक रेलवे स्टेशन है। ये रेलवे स्टेशन चारों ओर से वुडलैंड के गहरे जंगल से घिरा हुआ है। लेकिन ये रेलवे दुनिया में रेल की सबसे तेज सेवाओं के लिए नहीं जाना जाता, बल्कि इसकी वजह कुछ और है, क्योंकि इस रेलवे स्टेशन को चलाने की जिम्मेदारी पूरी तरह से बच्चों पर है। दोस्तों, रेलवे टिकट कार्यालय, डीजल इंजन, सिग्नल गार्ड और एक समय सारणी है। इन सभी जिम्मेदारियों को बच्चे ही निभाते हैं। दोस्तों, बता दें कि पिछले साल ही इस रेलवे ने अपनी 70वीं वर्षगांठ मनाई। इस दौरान यंगस्टर और 11वें क्लास रेलवे स्टेशन पर बच्चे अपने लाल, नीले और सफेद रंग की स्मार्ट वर्दी में बिल्कुल अलग अंदाज में नजर आए। दोस्तों, इस दौरान हर किसी ने रेलवे स्टेशन पर बच्चों को कुशलतापूर्वक टिकट बेचते देखा। ये बच्चे ट्रेनों की जांच करते हैं और स्टेशन से ट्रेन निकलते समय सलामी करते हैं। ये सब करते समय बच्चों को काफी मजा भी आता है। बता दें कि दोस्तों, ये ट्रेन साम्यवाद के दिनों की याद दिलाती है, जब हंगरी सोवियत संघ का एक उपग्रह राज्य हुआ करता था। तब बच्चों को एक साथ काम करने और जिम्मेदारी सिखाने के लिए पायनियर रेलवे की शुरुआत की गई थी। उस समय नाबालिगों ने वयस्कों की देखरेख में रेलवे में काम करना शुरू किया था। इसीलिए इस रेलवे स्टेशन को आज भी उसी तरह से संचालित किया जाता है। हालांकि दोस्तों, इसमें थोड़ा सा अंतर जरूर है, क्योंकि कम्युनिस्ट सिद्धांतों के बिना ये रेलवे खुद को 11वें क्लास या चिल्ड्रंस रेलवे के रूप में आगे बढ़ा रहा है। स्थानीय बच्चों को लगभग हर 15 दिनों में एक दिन रेलवे में काम करना पड़ता है, जिसके लिए यहाँ बच्चों को स्कूल से छुट्टियां भी मिलती हैं। दोस्तों, यदि आप चाहते हो आगे भी इसी प्रकार से आपको वीडियो मिलती रहे, तो चैनल के सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन पर क्लिक जरूर कर देना। वह इसलिए कि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।